हेलो मिस्टर वैभव, प्लीज पिक अप द कॉल। वैभव जी कृपया अपना कॉल उठाइए और बात कर लीजिए। किसी ने आपको तहे दिल से याद किया है वैभव जी। एक नज़र अपना फोन पर दीजिए। आपके चाहने वाला का कॉल आया है वैभव जी। देख लीजिए जल्दी से, कोई आपसे बहुत ही अर्जेंट बात करना चाहता है। आप किस काम में व्यस्त हैं वैभव जी? आपकी कॉल की रिंग बज रही है। कृपया अपना कॉल उठाइए और बात कर लीजिए। मिस्टर वैभव, प्लीज पिक अप द कॉल।